गर्मियों के दिन आ रहे हैं और महालक्ष्मी सेल्स आपके लिए तैयार है लेटेस्ट कंज्यूमर अप्लायसेज के साथ ब्रांडेड एयर कंडीशनर्स बेस्ट ब्रांड्स बेस्ट ऑफर्स के साथ आपके लिए अवेलेबल है महालक्ष्मी सेल्स में एयर कूलर जो आपके पूरे घर में ठंडी हवा से आपके दिन को और खुशनुमा बनाए सिंगल डोर रेफ्रिजरेटर डबल डोर रेफ्रिजरेटर इन्वर्टर बैटरी डीप फ्रीजर विजी कूलर एलईडी टेलीविजन

मिळालेल्या माहितीनुसार राहुल पारचा हा युवक रात्री सुमारे वडिलांकडून पैसे घेऊन फिरण्यासाठी बाहेर गेला होता उल्हासनगर कॅम्प चार येथील मैदानाजवळ त्याला सक्षम साहिल या दोघांनी अडवलं व शिवीगळ करून सुरू केली दरम्यान सक्षमने अचानक धारधार शस्त्राने राहुलच्या डोक्यावर हल्ला केला ज्यामुळे राहुल गंभीर जखमी झाला घटनेनंतर दोघेही आरोपी घटनास्थळावरून फरार झाले ला, गंभीर राहुलला या मध्यवर्ती त्याची प्रकृती चिंताजनक है चार नंबर में हम लोग घूमने फिरने के लिए गए थे मेरा दोस्त और मैं तो उसमें से दो लड़कियां आए मैं उनको पहचानता हूं वो लोग गाली गलौज दे रहे थे मुझे गाली गलूज दे रहे थे चौपर ओपर निकाल रहे थे फिर मारा हमारी मुँह मारी हो रही थी गाली वाली दे रहा था मार रहा था वो मुझे लड़का मैं दोनों को अच्छे से पहचानता हूँ तीन नंबर में भी आते जाते रहते वो लोग वो लो चौपर ऊपर निकाला सीधा मारना चालू करा फिर और लड़के लोग आए कम से कम सत्रह अठारह लड़के लोग थे सब ने मुझे मारना चालू किया मेरे दोस्त लोग हेल्प के लिए चले गए उधर पे कोई भी नहीं था ये लोग ने कम से कम पंद्रह बीस मिनट तक मारा मुझे इधर मारा इधर मारा इधर मारा और पीछे बैक पे भी है तो सूचना भी तो नहीं है इसने पहले भी मुझे मारा था वहाँ पहले भी छोड़ दिया था मेरे फैमिली वालों ने बोला कंप्लीट करेंगे थी मेरा छोड़ो जाने दो बिना माँ बाप का बच्चा है कम्प्लीट करके काम कर वो बात का बदला अभी लिया है तो कल की बात है ग्या, ग्यारह ग्यारह चालीस इस मारा मारी में कितने लोग थे अठारह उन्नीस अठारह सत्ता आप उनमें से किन किन को जानते हो साहिल को जानता हूँ और सक्षम उज्जैनवाल को जानता हूँ मेरी तो बस यही कड़ी कड़ी से सजा यही कहना चाहती हूँ उसको कड़ी से कड़ी सजा मिले ये एक बार नहीं दो बार हो चुका है पहले हमने छोड़ दिया जान दे रिश्तेदारी है अभी उसकी चाची जो भी उसकी फैमिली वाली हमारे घर पर आके हमको धमकी दे रही है चाहे तुम कम्प्लेट कर दो मैं अपने बच्चे को छुट्टाऊंगी तो ऐसे कब तक सहन करें हम लोग विठ्ठलवाडी पोलीस ठाण्यात त्या दोघांविरुद्ध गुन्हा दाखल करण्यात आला असून पोलिसांनी आरोपींचा शोध सुरू केलाय निखिल चव्हाण स्वानंद मीडिया उल्हासनगर ताज्या घडामोडींसाठी स्वानंद न्यूज ला सबस्क्राईब करा आणि बेल आयकॉनवर क्लिक करा